हेलो दोस्तों, आज अपन लाए तीन तीन साइज बड़े केज। आइए क्वालिटी चेक करते हैं, देखते हैं। ये है अपना 1.5 बाय 2.5 का केज है ना। ये इसमें सिंगल डोर है, पूरा ब्रीडिंग पर्पज से ही बनता है अपने पास पूरा माल। ये सिंगल डोर आएगा। जिस भाई को भी लगे कॉल करके या मैसेज करके बता सकते हैं, मैं नंबर दे दूँगा। ये अपने 2x2 3 का केज है। ये इसमें एक छोटा गेट आएगा जिसमें दाना पानी कर सकते हो आप, और एक आएगा इसमें ये बड़ा गेट। जैसे कोई ब्रीडिंग बॉक्स वगैरह बाहर से भी लगाते हैं, कुछ अंदर से लगाते हैं, है ना। देख सकते हो आप, पूरा फिनिशिंग से बना हुआ है। लगने करने का कोई दिक्कत नहीं है। जिस भाई को भी लगे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। मेरी लोकेशन है MP इंदौर, मध्य प्रदेश। ये नॉन फोल्डिंग है, हालांकि फोल्डिंग केज भी बनते हैं। और ये एक है 1.5 बाय 2 का। 2 ऊंचाई है, 1.5 चौड़ाई है और 2 लंबाई है इसकी। इसमें भी दो गेट है, देख सकते हैं आप। जिस भाई को भी लगे कॉल या मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप बिल्कुल। जो साइज़ सभी साइज अवेलेबल है अपने पास। तो जैसा साइज बोले वैसा बना के दे सकते हैं अपन, जिसको जैसी रिक्वायरमेंट है। जिस भाई को भी लगे कॉल या मैसेज कर सकते हैं बिल्कुल। मेरी लोकेशन है MP इंदौर। इसमें आप देख सकते हो। और ये हाँ, एक बात और, फिर फाइबर की ट्रे आएगी इसमें। चद्दर की नहीं लगाते अपन, है दोस्तों। सभी में फाइबर की ट्रे डलती है अपने पास। इसमें भी देखा जाए तो फाइबर की, पूरा फाइबर का ही इस्तेमाल होता है अपने पास। ये लगने करने का, टूटने का डर नहीं रहता है। और किसी भाई को ट्रैवलिंग केज वगैरह लगे, जैसे बार बार अपन बर्ड्स वगैरह भेजते हैं, तो वो भी अवेलेबल है अपने पास। इसका प्राइस आएगा, होलसेल प्राइस है, 100 रुपये पड़ता है। 1 बाय 1 का है।